वज़ीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने कहा है कि जब तक पीटीआई 9 मई पर कौम से मुआफ़ी नहीं मांगती और फॉरेन फंडिंग की तहकीकात मुकम्मल नहीं होती, उनसे मुज़ाकरात के हक में नहीं। तफसील ताहिर जाफरी से। कैंट रेलवे स्टेशन पर फ्रेट ट्रेन के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने कहा कि पीटीआई ने मुल्की सालमियत पर हमला किया, शोहदा की यादगारों का मजाक उड़ाया। वज़ीर रेलवे ने कहा कि जब तक पीटीआई सानहा 9 मई पर कौम से माफी नहीं मांगती और फॉरेन फंडिंग की तहकीकात मुकम्मल नहीं होती, उनसे किसी किस्म के मुज़ाकरात के हक में नहीं। जिन्होंने जाफर एक्सप्रेस पे हमले को शादियाने बजाए या जो असिस्ट कर रहे हैं उन लोगों को, उनके नजरियात को परवान चढ़ा रहे हैं, उनके लिए भी ये पैगाम है। हम कहते थे ना कि आप पाँव पकड़ रहे हैं, आप पाँव पकड़ने के लिए तैयार हैं, तो आपके तो अपने बंदों ने कह दिया कि हमें तो रोज कहा जाता था जाएं जाके, लेकिन किसी को पता ना चले। आपने पाकिस्तान की उन इंस्टॉलेशन पे हमला किया है जिस पे दुश्मन पिछले 77 साल से ख्वाब देख रहा था। वज़ीर रेलवे ने पाकिस्तान की तरक्की रोकने वालों को पैगाम दिया कि दहशतगर्द जहां भी छुपे होंगे उन्हें ढूंढ कर मारेंगे। उन्होंने कहा कि जो रियासत को नहीं मानते उनके साथ मुज़ाकरात मुमकिन नहीं। सानहा जाफर एक्सप्रेस के वक्त दहशतगर्द अफगानिस्तान से राब्ते में थे। जहां जहां जिस खुड में आप हैं वहां पे हम आपको मार रहे हैं और मारेंगे। पाकिस्तानी ड्राइवर है रेलवे का, उसको आप डरा नहीं सके तो पूरी पाकिस्तानी कौम को कैसे डरा सकती हैं? जो इल्लीगल है, गैर मुल्की है, उसको इस पाकिस्तान से निकालेंगे। हम सब ने निशानदेही करनी है। वजीर आजम पाकिस्तान की दिन रात मेहनत के नतीजे में जो इकॉनमी के इंडिकेटर्स हैं ठीक होने शुरू हो गए, हमने अपनी मंजिल की तरफ चलना शुरू कर दिया। इससे कबल वज़ीर रेलवे ने फ्रेट ट्रेन का इफ्तिताह किया और कंटेनर ले जाने की सलाहियत रखने वाली नई वैगन्स का तफसीली मुआयना किया। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर।